मुसवरे पाकिस्तान मुसवरे पाकिस्तान हकीम उम्मत डॉक्टर अलमा मोहम्मद तो इकबाल इन्होंने बड़े शरीर पाको के मुसलमानों के अंदर एक शोर बेदार किया कि एक, एक अलग इस्लामी रियासत का इस्लामी मुल्क का ये मुसलमानों के लिए हिंदू और मुस्लिम दो कौमें हैं दोनों के नजरिया दोनों की तहजीब अलग अलग है तो ये जब तक इकट्ठे रहेंगे ये लड़ाई झगड़े होते रहेंगे बेहतर यही है कि ये अलग अलग रहें एक इस्लामी मुल्क वजूद में है तो फिर कोशिशें शुरू हुई दो कौमी नजरिए का तस्वर तो फिर जम्मली जनात की की ये खुदादार पाकिस्तान, पाकिस्तान देने वाला तो पाकिस्तान का तस्वर दिया फिर उसके साथ साथ इन्होंने अपनी शायरी के जरिए मुसलमानों की रहनुमाई की और वो शायरी सारी जो है वो इस्लामी शायरी है और मुसलमानों के इसला के लिए एक फलसफा दिया जिसे कहते हैं फलसफा खुदी मुसलमान सुनते आ रहे हैं खुदी का तस्वर जो रामा इकबाल का है वो तो गुज्ता तो एक सदी हो गई तो फलसफा खुदी है क्या वो तो कहते हैं कि खुदी के जोर से दुनिया पे छा जा मुकाम रंग बू का राज पा जा बरन के बहन साहिल आशना रह कफ़े साहिल से दामन खेचता जा खुदी को ना दे सीमोजर के इवस नहीं शोला देते शरद के इवस खुदी की जलवतों में मुस्तफाई खुदी की खलबतों में क्यों ज़मीनों जमीन और आसमान और कुर्सी अर्श खुदी की जद में है सारी खुदाई। अब मसला ये है कि ये तसव्वुर खुदी ये फल्सफाए खुदी इसको हमने क्या समझा मतलब अन अरेफा नफ्सो फका नरेफा नफ्सो यदि सही बात है कि जिसने अपने आप को पहचाना तहकीक उसने अपने रब को पहचाना तो जात का जो इरफान सफर है ये अपनी तो जात से शुरू होता है ये जात से शुरू होता है और फिर इलाही तक ले जाता है ये अंदर से शुरू होता है खुदा तक ले जाता है तो फिर इश्क रख्तल ने कहा मोहम्मद से वफात ने हम तेरे हैं ये जहां चीज है क्या कलम तेरे हैं अल्लाह तो क्या रहे हैं त्या मेरे महबूब के साथ तुमने वाल की उनकी गुलामी की अकात की की तो फिर अल्लाह बनाता है हम तेरे हमसे बड़ा मैं भी मेरे मलाइका भी मेरे पूरी कायना पूरा निजाम ये जहां चीज है क्या और ये जहां जिसके पीछे तू पागलों की तरह फिरता है, ये क्या चीज है लोहो कलम तेरे हैं मैं लोहो कलम उठाकर तेरे आगे रख दूंगा वो खुदाई कलम दाम जिसके साथ कायनात के फैसले करता हूं लेकिन शर्त उसके लिए क्या है मोहम्मद की गुलामी दीन हट की शर्त अव्वल है अगर वो इसमें कुछ खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है उदार राय के सबूल खत्मे रसूल मोहलाय कुल जिसने उबारी राह को बख्शा खरोबे वादिये सीना निगाहे इश्कों मस्ती में वही अव्वल वही आखर वही कुरान वही फुरका वही यासी वही तहा तो बात यही है वो एक जगह कहते हैं खीराना कर सका मुझे जन्नत आने से फरान सुरमा मैं इंग्लिस्तान की फिजाओं में रहा हूँ मैं लंदन में रहा हूँ यूरोप में रहा हूं, जर्मन में रहा हूँ लेकिन कुछ ना सका मुझे वहां की जो देने वाला माहौल था खीरा न कर सका मुझे जनवा दानिश मुझे खीरा कर सका सुरमा है मेरी आंख का खाके मदीना और नजफ मेरी आंख ने मदीना और नजफ की खाक का सुरमा था यानी रसूल और मौलाना कायनात की तालीमत वो मेरे ऊपर मोहित थी उनका फैज मेरे अंदर मौजूद था मतलब नबूवत और फैज से मैं माला माल था इसलिए मुझे वो न छूटे मुझसे लंदन में भी आदाबेज लंदन की फिजाओं के अंदर भी सुबह को आधी रात को उठ के तहज पढ़ना ये मेरी आदत नहीं छूटी और ना मैंने अपना लिबास बदला ना अपनी जुबान बदली ना तरीके बदले इंग्रिस्तान की फिजाओं में रहते हुए तो ये बड़ा मुश्किल काम होता है ये बातें डेढ़ सौ साल पुरानी है तो उस जमाने में वो कहते हैं मैंने अपनी मिल्लत पर कयास अकवाम के मदद से ना कर आज हम बच्चों को यूरोपियन बनाना चाहते हैं वेस्टर्न कल्चर देना चाहते हैं अंग्रेज बनाते हैं इंग्लिश के अल्फाज सिखाते हैं अरबी के करीब नहीं जाने देते हैं। तो ये कहते हैं अपनी मिल्लत पर क्यास अव मगरब से सेना कर खास है में कौन रसूल हाशमी हमारा अपना कल्चर है हमारी तहजीब है हमारी तारीख है हमारा तबन है हमारी चौदह सौ साल की तारीख हमें किसी से कुल पूछने की जरूरत नहीं, नहीं। किसी की नकल उतारने की जरूरत नहीं आपके पास असल क्या मौजूद है जब असल मौजूद है तो हम क्यों नकल उतारते ये जहनी गुलामी जो है वो मरूफ होती हैं दूसरी चीजों से किताबें देखी बागे बराब कलीम जबड़े मशर अरबान हिजाज असरान खुदी रूज कर किसी एक नाम का किसी एक भी किताब का नाम इंग्लिश में नहीं की जितनी किताबें हैं किसी एक किताब का नाम इंग्लिश में नहीं है ये है अपनी के साथ बाले जिबरीन जिबरीन की परवास प्यामे मशरक मशरक के थे ना हम मशरिक के रहने वाले थे तो इसलिए इनको क्या कहते हैं शायद मशरक तो मैं की है, तो रखी उन्होंने उनका लिबास हाई कोर्ट से आते थे तो अपना वो सरकारी जो का लिबास उतार के रख देते थे तहमल बांधते थे और गुरता देते थे और अली बख्श को कहते थे लिया। तो इसलिए इकबाल की शायरी जो है ये इस्लामी और अमामी शायरी क्या है इकबाल कुरान पाक सामने रखते थे फिर शायरी के लिखते थे तो इसलिए उनको रसूल के ऊपर बैठकर क्यों कौन करते हैं तो दीन जो है वो क्यों उनके हवाले देते हैं उनके इशार के इस तरीके से उन्होंने हक बात किसी और ने सबक मिला है यह मेरा मुस्तफा से मुझे ख्याल में बेशरीत की में है कर कि पूरी तो कायनात जो है ये क्या है बशरीत के में है कहते हैं कि इसी रोजो शर्म में उलझ कर ना रह जा इसी रोजो शब में उलझ कर ना रह जा शाम हो खा लिया पी लिया सो गए उठ गए बैठ गए बच्चे हो गए तो ये तो काम जानवरों वाले हैं ये सारे काम तो जानवर भी कर लेते हैं बल तुझे अल्लाह ने बनाया है शेर का राष्ट्र के ऊपर फायद किया है लगा दोबारा दिया दिया। तरक्की करनी है।, की जाना है वो कहते हैं उस खाकदान से किनारा जहां रिस्क का नाम है यादव गाना परिंदों की दुनिया का दरवेश हूं मैं शाही बनाता नहीं आई शाही अपना घर नहीं बनाया कर वो बुलंद वाला पहाड़ों की चोटियों में रहता है और बिल्कुल नहीं तेरा नशीम सुल्तानी के गुंबद पर तू शाही है पहाड़ों की पे तो किसे कहा है तो है तू शाही तुझे कहा है हजरत इंसान है मुसलमान तू शाहीन है तू बुलंदियों की तरफ जाना तेरी फितरत है लेकिन तू जो है तेरी परवरिश हुई है वो जगों के अंदर गीतों के अंदर दोनों की परिवार से एक फिजा में करगस का जहां और है शाही का जहां हो तो आला दमाग वाले लोगों के पास बैठा नहीं जिनके खुदाई दमाग हो जिनकी सोचें खुदाई सोचें हों जिनके खिलाफियात या खिलाफ मोहम्मदी हो तू जैसे घटिया लोगों में रहा तू तो बन गया दे दरबुलदार खाने वाला और जो ये शाहीन होता है उकाब होता है ये मुर्दार नहीं खाता कभी ये बुलंद प्रवास करता है और अपना शिकार खुद करता है तो मतलब ये जो खुदी का फलसा है इसको समझना है कि ये आपकी अपनी सलाह की तरफ ही सफर है कि आपके अंदर ये ताकत और ये अल्लाह ने रखा हुआ है के आप इसको तरक्की की तरफ ले जाए अगर आप चाहें तो फिर अपने मन में डूब कर जिंदगी

इकबाल याद जो है उसका दुनिया की जुबान में तर्जुमा हुआ गैरों ने उससे फायदे उठाए और हम जो है दुर्दू बन के बैठे हुए हैं चाहे शेर पढ़ लिए साल बजा दिए और कहा जी बस आज कहा का कहाका हो गया इकबाल का जो है वो दिन ही का सिल्ला कभी ये बचपन से ही कलाम सुनते हुए जिंदगी गुजर गई कोई पूछता है कि खुदी का सिलह खुदी क्या है सिले नेहा क्या है नहीं बस गुनगुनाना और सलाह लाना यही कुछ है खुद ही का सल्ले लेना इकबाल का फल्सफा खुद ही जो है ये जो अंदर की दुनिया को चमकाना सेल्फ कंट्रोल तो इरफान आजाद का सफर इसको हमने हवाले कर दिया प्रोफेसरों के स्कॉलरों के लेक्चरारों के यूनिवर्सिटीओं कार्यगमे हवाले कर दिया रमा इकबाल को और ये गाने बजाने वालों के हवाले मैसेज तो था उनका पूरी उम्मत के लिए एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए नील के साहिब से लेकर के काशगर, नील कहां है कहा नील जो है मिसर में है ना ये सारी दुनिया के मुसलमान जितने भी हैं ये सारी उम्मत मोहम्मदियां इकट्ठी हो जाए और मिसर से लेकर के काशगर कहाँ है कहा है एक इस्लामी ब्लॉक बनता है और मुसलमानों को होशी नहीं फलस्तीन का हाल देख लिया मुसलमान के हम अजीज हैं मुल्क का एक दूसरे के साथ तो वो कहते हैं कि मुझे इश्क की आग अंधेर है मुझे इश्क की आग अंधेर है मुसलमान ही आग का ढेर है तेरे तूफान में तेरे दरिया में तूफान क्यों नहीं है भाई बाल क्या कह रही और तेरे अंदर जो दरिया है उसमें तूफान क्यों नहीं आ रहा ये रुका हुआ दरिया है ये बहरे गुजार है तेरे अंदर वो जोश और इस तरह क्यों नहीं है तेरे दरिया में तूफान क्यों नहीं है खुद ही तेरी मुसलमा क्यों नहीं है कि बस है शिकवाए तकदीर यजदा तो खुद तकदीर यजदा क्यों नहीं तो खुद तकदीर यजदा क्यों नहीं है कि वो जैसे फरमाता है ना कि तो खुद ही को कर बोला देते ना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे उस मुकाम तक पहुंच जा है

निगाह बदमिन से ग्रेट फिलोसफर बदले बदमिन से बदल जाती है तकदीरें कौन कह रहे हैं उम्मत उम्मत इस उम्मत को जो बीमारियां लगी हुई थी उसको जानने वाले। नरबाजे कौन इस उम्मत मोहम्मद याद को ये दुनिया में डेढ़ दो अरब है तो चौबीस करोड़ यहां भी रहती है पाकिस्तान में तो पूरी उम्मत के लिए उनका क्या पैगाम है निगाहें नब्बे मोमिन से बदल जाती हैं तकबीरें जो हो जोके यकीन पैदा तो कट जाती हैं जंजीरें ये बात कोई छोटा मोटा बंदा नहीं कह रहा ग्रेट फिलोसफर मशरक मगरब शमाल जनूब जिनके नाम के टंके हैं उनके ऊपर पीएचडी हो रही है दुनिया के बड़े बड़े मुल्कों के अंदर ईरान वाले जो हैं उनको सलूट कर रहे हैं तुर्की वाले उन्होंने रूम के दरबार में वहां इनकी मौजूद है तुर्की के अंदर पीर मुश्किल थे ना आपके इतना इश्कता क्या कर पाते हैं पीरूमी रूमी खाकरा अक्सिर कर मेरे पीर रूमी ने मुझे मिट्टी से सोना बना दिया अब यहाँ क्या किसी को बताओगे पीर रूमी कौन है जब तो हमें पता ही नहीं ना हमें फारसी पढ़ी ना हमें अरबी पढ़ी ना तेरी तारीख इस्लाम पढ़ी ना हमें तसल्व पढ़ा ना रूहानियत क्या बताए रूमी क्या होता है गजाली क्या होता, होता है राजी क्या होता है हो, हो, राजी हो, गजानी हो, कुछ हाथ नहीं आता बेया जब इश्क सिखाता है आदाब खुद आगाही ये खुद आगाही के आदा जब इश्क सिखाता है ये खुद नहीं आते सारी रहो खुदा इसके लिए कोई गुरु चाहिए। की गुरु से पूछो। ये ऐसे आसानी होतीस थे।, थे।, थे, थे सारा कुछ ही आता था उनको रस तो की हदीसे भी आती थी कुरान भी आता था दुनिया को पढ़ाते थे दीन सिखाते थे तो फिर इनकलाब कैसे आए वो किसी मर्द कामिल से मर्द मोमिल से जब किसी मर्द के हाथों में हाथ दिए तो फिर वो अंदर के की रास्ते हैं एक बात कहते हैं कि सितारों से आगे, जहां और भी हैं अभी इश्क के और भी हैं, तो परवाज़ है काम तेरा तेरे सामने आसमां और भी हैं। अभी अगर खो गया एक निशेमन तो क्या गाँव मुकाम आतिया हो, और भी है, तो की जो है ये अलहमी और इस्लामी है। के बाद कोई शेर और नहीं लिखा इस्लामी शायरी की हरारत तो तो वालों ने मन अपना पुराना पापी था बरसों में नमाजी बन ना सका इकबाल का दरा है वो होता है जाता पैमा कारण हमारा इकबाल भी इकबाल से आगाह नहीं है दा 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 क्या लिख रहे हैं इकबाल भी इकबाल, इकबाल से आगाह नहीं है कुछ इसमें तमस्खल नहीं बल्लाह नहीं है और ये कहा कि ये इतफाक मुबारको मोमिनों के लिए यह इतफाक मुबारको मोमिनों के लिए कि जुब है फकीर हाने शायद मेरे खिलाफ

लाना इकबाल सिर्फ इसलिए उनकी शायरी नहीं है कि बस वो स्कूलों में पढ़ते रहो सुबह उठ के लपे आती है दुआ सारी जिंदगी क्या करते रहे लपे आते लपे लपे करते रहे यानी की भी दुस्तगी ना करवाई लब पे आती है दुआ लफज क्या है किसी बच्चे से पूछ लो क्या कहेगा आती आते लप आती है दुआ बन के तमन्ना मेरे दिल की तमन्ना जो है दुआ बन के मेरे लबों पे आ रही है क्या कि जिंदगी मेरी शमा की सूरत हो जैसे शमा होती है ना तारीखी में अंधेरे में रोशनी पैदा कर देती इस तरह की मेरी शख्स ये आला बना देगी क्षमा की सूरत हो खुद मेरी है ऐदाया मेरी ये तेरी दुआ है ये सुबह सुबह बच्चों को पढ़ाई जाती है कि करोड़ों बच्चे पढ़ के जवान हो गए मिनिस्टर बन गए अफसर बन गए दफ्तरों के इंचार्ज बन गए तो वो जो दुआएं करते थे तो स्कूल में वो देख लें आपके सामने है। है तो हैं ये अफसर हुआ इस मुल्क का गलत बातें हैं हकबाद करने का वक्त है तो आगे हमारा काम गरीबों की हमारे करना आगे दर्दमंदों से जयीफों से नफरत करना उसका उल्ट किया ना वो मेरा काम अमीरों की हिमायत करना अमीर आ जाए नजर भाई तो गरीब आ जाए धक्के मारो इसको बात ये पाकिस्तान का मतलब क्या लाए ला है इंदा ये तर्क बातें हैं तो पता होना चाहिए कि पाकिस्तान का मतलब जुबान में क्या देना लाए और है प्रैक्टिकली जाकर दफ्तरों में देखो तो और है इसका उल्ट है बिल्कुल हर वो काम अल्लाह रसूल ने जिससे मुालद किया है वो काम हो रहे हैं के रिश्वत फिर रिश्वत देने वाला रिश्वत देने वाला जहनमी अल्लाह के रसूल की है रिश्वतें ली नहीं जाने दी नहीं जाने रिश्वतों के ब्यौहार गर्म है तो बताओ ये जन्नतियों का है कि जहनमी होगा और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं क्या फरमा रहे हैं तो जहन्नम अगर नहीं है तो फिर सुकून क्यों नहीं है साबित हुआ कि जहन्नम ना ही उस चीज का है कि जहां पर सुकून ना हो जहां पर बेचैनी हो अजीयत हो टेंशन हो डिप्रेशन हो और वो यहां सब कुछ मौजूद है तो ये जहन्नम हमने खुद बनाया तो जन्नत भी इसको खुद बनाना पड़ेगा सबको मिलकर है पूरी उम्मत को पूरी कौम को पूरी नेशन को अफराद के हम इकबाल क्या करते हैं अफराद के हाथों में है अकवाम की तकदीर अफराद तो के हाथों में है अकवाम की तकदीर हर फर्द है मिलत के मुकद्दर का सितारा अब ये दौर आ रहा है ना इलेक्शनों का तो ये अब आपके हाथों में है पूरी कौम की तकदीर यहां क्या करना है आप सोचे खुद अल्लाह ने आपको दबाव दिया है शोर दिया है और फिक्र करें ये आपका भी मुल्क है सबका मुल्क है तो इसी तरह फिर वो बताते हैं कि जब इश्क सिखाता है आदाब खुदागाही खुलते हैं गुलामों पर हाँ इस कायनात का एक शहशाह है उसको अल्लाह कहते हैं उसके हजारों रात छुपे हुए और वो कैसे यजा होते हैं जब इश्क सिखाता है आदाब खुदागाही अपनी जो है वो शनासाई आश्नाई करवाता है तो फिर क्या होता है खुद शनासी जब हो जाती है खुलते हैं गुलामों पर संदर्थ संदर्थ। मराज। जब इस्लाम से आए तो क्या फरमाया? बिलाल, मैंने आपके कदमों की आवाज कहा सुनी जन्नत में सुनी असलामों में सुनी खुलते हैं गुलामों पर असल शहनशाही तो ये, ये मुकाम कैसे मिलता है जाहिर की से, दारा हो सिकंदर से वो मर्द फकीरुल्लाह जिसकी फकीरी में बुल्ले या ही, और आईने जवाब मलता, हक गोई बेबाकी आईने जवाब मलता, जो मर्दाने खुदा होते हैं उनका आईन दस्तूर कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है हक गो ये वो डरते नहीं है, हक बात कहने से ये उनका तरीका होता है दस्तूर होता है कि वो हक बात कहते हैं घबराते नहीं क्यों कि अल्लाह जो है मुरल हक है जब अल्लाह हक बात कहने से नहीं कतराता नहीं डरता नहीं झिझकता तो उसके दोस्त कैसे डरेंगे आई ने जवाब मलबा हक गोई बेबा की अल्लाह के शेरों को आती नहीं अल्लाह के जो शेर है ना उनको डूमड़ी पानी नहीं लगता कहते हैं फारसी में लुमड़ी को लुमड़ी को क्या कहती रूबा और लुमड़ीपन जो होता है उसे क्या कहते हैं चलाकी खुशियारी दगाबाजी करियारी ये चलाकियां नहीं अल्लाह वालों को आती ये किसको आती है ये लुमड़ी पन क्यों नहीं आती वो अल्लाह के शेर है अल्लाह का शेर जो होता है शेर का और लुमड़ी का क्या वापस है आईने जवा मतलब की अल्लाह के शेरों को आती नहीं रू तो न उठा को कोई रूमी अजम के लालाजारों में वही आबो गले वही तबरेज है साकी वो कहते हैं कि फिर दोबारा नहीं को उठा और शेर रूमी के सोज में है तेरा तेरी हिरत पे है वाले फरंगियों का फसू तेरी अकल के ऊपर जो है वो अंग्रेजों का वो सारा कल्चर छाया हुआ है और तेरा इलाज क्या है आतिशय रूमि में इलाज है और आतिशय रूमि कहां से मिलेगी पीरे मुश्किल के पास बार बारे औलिया में तो हमने आज फिक्र इकबाल इकबाल की शायरी इकबाल के फलसफे को थोड़ा सा टच किया है अल्लाह ते समझने की तोीकत आ फरमाए और फिर एक बात वो ये कहते हैं को वो जिंदा तमन्ना दे जो रूह को गरमा दे जो कल को गरमा दे जो रूह को तड़पा दे ला हम सब को अमल की तोीकत फरमाए पाते तो हैं और भी हजारा है एकदम वो यही कहती हैं कि मेरी नवाए परेशान को शायरी न समझ और मैं तो अपना रोना रो रहा हूँ दुखड़ा रो रहा हूँ मेरे अंदर जो एक अजीज और आग लगी हुई है इस उमत का बनेगा क्या तुमने इसको शायरी समझ ली है पोइट्री समझ ली है मेरी नवाए परेशान को मेरी आहों को मेरे जो दुखड़े में रो रहा हूँ मैं डाए मार मार के जो बता रहा हूँ वो तो इसको शायरी समझ बैठा मेरी नवाए परेशान को शायरी ना समझ के मैं हूं महन राज और मैं मैं नही के अंदर के राजों से वाकफ हूँ मैं वो तुझे बताने की कोशिश कर रहा हूँ अल्लाह ताला सब को मंडी काफींदे और महाराज नेंदल बनागो मवी